दुनिया की टॉप 5 रेयर कार्स इन द वर्ल्ड, जो इतने रेयर हैं कि अगर आपने इनमें से एक को भी देख लिया तो मानो आपने किसी आठवें अजूबे को देख लिया। हाँ भाई सच में, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप भी यही बोलोगे कि हमने किसी आठवें अजूबे को देख लिया। वेल, नंबर 5 पर आती है लैम्बोर्गिनी वेनेनो, जिसके पूरे वर्ल्ड में 14 यूनिट्स ही मौजूद हैं। बात करें इसकी प्राइस की तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है 66 करोड़। नेक्स्ट नंबर 4 पर आती है बुगाटी सेंट्रो डीसी। बुगाटी सेंट्रो डीसी की दुनिया में केवल 10 यूनिट्स ही बनाई गई है, जिसकी एक्स शोरूम प्राइस है 64 करोड़। नेक्स्ट नंबर 3 पर आती है कोनिजी ट्रिविस्टस, जिसकी दुनिया में केवल 2 यूनिट्स ही मौजूद हैं। नेक्स्ट नंबर 2 पर आती है लैम्बोर्गिनी अवेंटडोर जस्ट जे, जिसका पूरी दुनिया में केवल सिंगल पीस ही मौजूद है। लास्ट नंबर 1 पर आती है कोइंसिज 1, जिसकी पूरी धरती पर केवल सिंगल पीस ही मौजूद है और जो इसका शोरूम प्राइस है वो है 400 करोड़। ऐसे आपकी ड्रीम कार कौन सी है, कमेंट्स में लिखना ना भूलें।